मैं वही शेख Zaidpur the school there. My English book 2.1 Birds Can Fly. Unit 2 Listen, Sing and Act. Birds can fly up in the sky, and I can fly too, Frogs can jump very, very high, and I can jump too, Ducks can swim deep in the water, and I can swim too, Dogs can walk on the ground, and I can walk too, Horses can run in the forest, and I can run too, Bunnies can hop on the grass, and I can hop too, Birds can fly up in the sky, and I can fly too, Class 2 Subject English 2.1 Birds Can Fly Unit 2 page number 16 Listen, Sing and Act. देखिए ये हमें सबसे पहले ये पोएम हमें क्या करना है, लिसन यानी सुनना है और सिंग करना है यानी गाना है, और उसी की तरह गाने के बाद हमको क्या करना है, एक्ट करना है। यानी अपनी टेक्स्ट बुक निकालिए, उसमें देखिए बर्ड्स कैन फ्लाई यानी बर्ड्स क्या करता है, उड़ता है। अप इन द स्काई कहाँ पर, स्काई में, आसमान में। एंड आई कैन फ्लाई टू और मैं भी उसी की तरह उड़ सकता हूँ। किसकी तरह, बर्ड्स की तरह। सेकंड देखिए फ्रॉग्स कैन जम्प्स यानी मेंढक क्या करता है, जंप करता है, कूदता है, जंप करता है यानी फुदकता है। वेरी वेरी हाई ऊपर, वेरी हाई। एंड आई कैन जंप टू और मैं भी उसी की तरह कूद सकता हूँ, जंप कर सकता हूँ। डक्स कैन स्विम बतख क्या करता है, तैरता है। डक्स कैन स्विम डीप इन द वाटर पानी में, गहराई में बतख क्या करता है, तैरता है। एंड आई कैन स्विम टू और मैं भी क्या कर सकता हूँ, उसकी तरह तैर सकता हूँ। डॉग्स कैन वॉक कुत्ता क्या करता है, चलता है। डॉग्स कैन वॉक कुत्ता चलता है। ऑन द ग्राउंड पर। एंड आई कैन वॉक टू और मैं भी क्या कर सकता हूँ, उस कुत्ते की तरह चल सकता हूँ। हॉर्सेस कैन रन घोड़े क्या करते हैं, दौड़ते हैं। इन द फॉरेस्ट कहाँ पर, जंगल में। फॉरेस्ट यानी जंगल में। एंड आई कैन रन टू और मैं भी उसी की तरह दौड़ सकता हूँ। बन्नीस कैन होप बन्नीस यानी खरगोश। बन्नीस कैन होप बन्नीस भी क्या करता है, होप करता है यानी फुदकता है। ऑन द ग्रास बोल तो घास पर। एंड आई कैन होप टू और मैं भी उसी की तरह घास पर क्या कर सकता हूँ, फुदक सकता हूँ। इस तरह से ये हमें क्या करना है, अब ये पोएम हम समझ चुके हैं। अब इसकी क्या करना है, हमको अच्छी तरह से सिंग करना है यानी गीत, ये पोएम गाना है। तो आप मेरे पीछे गाने की कोशिश कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। बर्ड्स कैन फ्लाई।